कप। उसमें सबसे पहले जो है वो अदरक के 3-4 पीस डाल देंगे, 2 लौंग डालेंगे, 2 दालचीनी के पीस डाल दिए हमने, 1 बड़ी इलायची और 3 से 4 अदद काली मिर्चें और 1 पिंच जो है वो हम सॉल्ट का ऐड करेंगे इसमें, और थोड़ी सी जो है वो हम इसमें सौंफ डाल देंगे टेस्ट के लिए, और इसको अच्छे से जो है वो हम बॉईल होने देंगे। ये चूल्हा हमने बंद कर दिया, ये हमारा रेडी है। अब जो है वो हम इसको स्टेन कर लेंगे। अब इसमें जो है वो हम हनी शामिल कर देंगे। दिन में आपने इसको एक बार यूज़ करना है। ये गले खराब